अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय छोटू व्लॉग। मिनी व्लॉग तो हर कोई बोलता है, हम बोलेंगे छोटू व्लॉग। आज मैं बना रही हूँ आयमा के लिए ये आलू। आयमा जो है मेरी छोटी सी बेटी है, जो कि है 2.5-3 साल की, और उसको जो है फीके खाने पसंद है। उसको जो है बिल्कुल भी मिर्ची इससे नहीं खाई जाती, तो उसके लिए मैं बना रही हूँ फीके आलू। आलू को मैं जो है ऑयल और जीरे में फ्राई कर रही हूँ। इसको इतना फ्राई करूँगी कि ये इसमें गल जाएं। आधे से ज़्यादा जब गल जाएंगे तो इसमें हम डाल देंगे टमाटर। ये मैं उसके लिए थोड़े से आलू बना रही हूँ, क्योंकि उसको फ्रिज का रखा हुआ खाना नहीं खिला सकते। फ्रिज का रखा हुआ खाना खिलाएंगे तो उसको मोशन हो जाएंगे, क्योंकि बहुत छोटी है वो। आजकल फ्रिज का रखा हुआ खाना वैसे बच्चों को खिलाना भी नहीं चाहिए। फ्रिज में रखा हुआ खाना खिलाने से आजकल बच्चे बीमार हो रहे हैं। इसमें मैं सिर्फ जो है नमक और हल्दी डालूँगी। इससे है कि टेस्ट भी आ जाएगा और फ्लेवर भी आ जाएगा। ज़ीरे में जो है बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ज़ीरे के साथ। मुझे पर्सनली ज़ीरा बहुत पसंद है, तो मैं आमा को भी ज़रूर खिलाती हूँ। आलू को अच्छे से फ्राई करना है। आलू अच्छे से फ्राई हो जाएं, वरना इनको बाद में गलाने में बड़ी मुश्किल होती है। ऑयल में जब गल जाएँ तो अच्छा है। टमाटर मैंने काट कर रखा है छोटा सा बारीक सा, और ये हाफ आलू मैं जो है बना रही हूँ इसके लिए। तो मज़े की खुशबू आ रही है। ये खुशबू बड़ी मज़े की होती है। आँच कम है, क्योंकि आपको पता है आजकल गैस का कितना मसला चल रहा है। अब इसमें हम नमक और हल्दी डालेंगे और इसको फिर हम लोग 10 मिनट के लिए हल्की आंच पे छोड़ देंगे और हमारे आलू हो जाएंगे रेडी। ओके बाय, अल्लाह हाफ़िज़।